Hello, good morning and welcome to all of you. This is Rajesh and I am here to present a new lecture on the heats of proteins. So friends, this is also a very important topic and already we have discussed that there are certain stress proteins which have important role in the abiotic stress tolerance. Abiotic stress tolerance. So we already discussed about the LEA protein, that is late embryogenic abundant proteins. Also we have discussed in last lectures that how these proteins regulate the osmotic and the drought stress. And in this lecture we will cover the yields of proteins. So this is very important for the competitive exams, for objective and the mains exams. So friends, these by the names we can say that these are the heat soak proteins, means these proteins are accumulated under the heat stress. However, recent study also find that these proteins are not only related to the heat stress but also related to the other stress, but they are discovered first time in the heat stress, so they are known as heat shock proteins. So first of all, this scientist R. Ritosa identified these proteins in the Drosophila in 1962. So this question can be asked in the MCQ, that scientist associated with the discovery of the heat shock protein. So answer is the R. Ritosa. Okay. Now come to the characteristics of the heat shock proteins. So friends, what are the important character of the heat shock proteins? So first character is the all heat shock proteins, HSPs means heat shock proteins, have carboxylic COOH terminal. Okay, तो एक तो क्या है, जो जितनी भी HSP होती है उनमें कार्बोक्सिल टर्मिनल होता है, दैट इज नोन एज हीट सॉक डोमेन, दैट इज नोन एज हीट सॉक डोमेन. ओके, सेकंड इंपॉर्टेंट कैरेक्टर, दे हैव डाइवर्स मोलिकुलर वेट, मींस देयर मोलिकुलर वेट वेरी फ्रॉम द 10 to 200 किलो डाल्टन. ओके, और अकॉर्डिंग टू देयर मोलिकुलर वेट दे आर क्लासिफाइड अंडर डिफरेंट टाइप्स ऑफ HSPs, मींस जितना उसका मोलिकुलर वेट है उसके अकॉर्डिंग ही HSPs का नाम दे दिया गया. ठीक है, एंड थर्ड कैरेक्टर इज द चेपेरॉन्स अंडर हीट स्ट्रेस. सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ चेपेरॉन्स? ओके, तो चेपेरॉन्स का मीन्स होता है दीज प्रोटीन्स have important role in protein folding. Okay, you know that friend, the tertiary structure of the protein is the most stable and the functional structure. Okay, and during the stress condition these structures are अनफोल्ड. ओके, और वो प्राइमरी और सेकेंडरी स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाती है. तो हीट सॉक प्रोटीन्स एंड चेपेरॉन्स का क्या काम है? उनको फोल्ड करने का और मोर स्टेबिलिटी प्रोवाइड कराने का. ओके, ठीक है, सो दे आर नोन एज चेपेरॉन्स. ओके, सो दीज आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ हीट सॉक प्रोटीन्स. नाउ कम टू द सेकेंड क्लासिफिकेशन. So already discussed that these whole heat shock proteins are classified according to their molecular weight. Okay, so general there are 5 types of heat shock proteins. Okay, तो कौन कौन सी है? First है HSP 100, second HSP 90, third is the HSP 70, fourth is the HSP 60, fifth is the small HSP, that is also known as SHSP. Okay, one important thing,
ऐसा। अब जैसे पहली प्रोटीन है HSP-100, तो इसका मतलब ये नहीं है कि इसका मोलिकुलर वेट 100 ही होगा। इसका जो मोलिकुलर वेट है वो 100 के आसपास होगा, मींस 95 भी हो सकता है, 101, 102 भी हो सकता है। ओके, सेम 90 का है उसमें आपका 85 भी हो सकता है, 92 भी हो सकता है। ओके, सो दे आर क्लासिफाइड इनटू द फाइव कैटेगरीज। ओके, इसके अलावा वी टॉक अबाउट द इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ द हीट्स ऑफ प्रोटीन्स। ओके, तो व्हाट आर द ऑलरेडी डिस्कस, फर्स्ट फंक्शन इज द मॉलिक्यूलर चेपरोन्स, मींस दे आर हैव इंपॉर्टेंट रोल इन द होल्डिंग ऑफ द होल्डिंग और स्टेबिलिटी ऑफ द डिग्रेडेड और डैमेज प्रोटीन। ओके, द सेकेंड फंक्शन इज द मेंटेनेंस ऑफ डैमेज प्रोटीन्स, मीन्स आपकी जितनी भी प्रोटीन्स है वो स्ट्रेस के टाइम पर जो डैमेज हो जाएगी उसको मेंटेन करता है। ओके, थर्ड पॉइंट इज द प्रिवेंट इरिवर्सिबल एग्रीगेशन ऑफ अदर प्रोटीन्स। ओके, एग्रीगेशन का मतलब क्या होता है, कुछ प्रोटीन्स कॉम्प्लेक्स हो जाती है एक दूसरे में, तो दिस प्रोटीन्स ब्लॉक द और रिड्यूस द एग्रीगेशन ऑफ अदर प्रोटीन्स। ओके, एंड फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट इज द दे ऑल्सो वर्क ड्यूरिंग द सिग्नल ट्रांजेक्शन, सेल्स रेगुलेशन ऑफ सेल साइकिल्स एंड द प्रोटीन ट्रैफिकिंग डिग्रेडेशन। ओके, मीन्स एक तो सिग्नल ट्रांजेक्शन में इनका रोल है, दूसरा सेल साइकिल्स का रेगुलेशन में इनका रोल है, प्रोटीन सिंथेसिस के टाइम्स पे इनका रोल है, तीसरा प्रोटीन मूवमेंट, जो प्रोटीन ट्रैफिकिंग होता है फ्रॉम साइटोप्लाज्म टू न्यूक्लियस, न्यूक्लियस टू एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम टू गोल्जी बॉडी, गोल्जी बॉडी टू पैक्यूल्स। तो उस टाइम पर जो प्रोटीन ट्रैफिकिंग होता है उसमें भी HSPs का इंपॉर्टेंट रोल होता है। ठीक है, नाउ नेक्स्ट पॉइंट इज द हाउ वी कैन से दैट दीज HSP ट्रिगर द थर्मो टॉलरेंस। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हाउ वी कैन से दैट दिस प्रोटीन हैव इंपॉर्टेंट रोल इन द थर्मो टॉलरेंस। ओके, तो अब बात करें पहला पॉइंट, देयर इंडक्शन को इंसिडाइज को इंसाइड विद द स्ट्रेस। तो हम कहते हैं कि भाई अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे तो दीज प्रोटीन्स आर ऑल्सो इंक्रीज, सो वी कैन से दैट दीज प्रोटीन्स आर रिलेटेड विद द थर्मो टॉलरेंस। ओके, सेकेंड पॉइंट, वेन जनरली इवन दीज HSPs आर द यूबीक्यूटियस, यूबीक्यूटियस मीन्स द दे आर प्रेजेंट इन द ऑल द ऑर्गेनिम, मीन्स यूकेरियोट्स एंड प्रोकेरियोट्स दे आर प्रेजेंट। ओके, सो दे आर यूबीक्यूटियस प्रोटीन्स। ओके, सो दीज प्रोटीन्स आर नॉट ओनली हैव रोल इन द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, नॉट ओनली इन द हीट स्ट्रेस बट ऑल्सो हैव सम रोल्स इन द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, सो इन माइन्यूट क्वान्टिटी दे आर प्रेजेंट इन द नॉर्मल कंडीशन, बट व्हेन वी गिव द टेम्परेचर स्ट्रेस देयर कंसेंट्रेशन इंक्रीज वेरी शार्प। ओके, सो वी कैन से दैट दीज प्रोटीन्स आर एसोसिएटेड विद द थर्मो टॉलरेंस। ओके, एंड थर्ड विद द दीज प्रोटीन्स आर नॉट ओनली सिंथेसाइज इन द वाइट मीन्स प्रोकैरियोट्स और यूकेरियोट्स बट दे आर यूबीक्यूटियस एंड एसोसिएट विद द टेम्परेचर्स, सो दीज फैक्ट्स बाय द दीज फैक्ट्स वी कैन से दैट दीज HSP ट्रिगर द थर्मो टॉलरेंस। ओके, क्लियर, नाउ कम टू द दीज फाइव टाइप्स ऑफ द HSPs। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं हम दिस HSP60। ओके, HSP60 मीन्स दिस इज द हीट्स ऑफ प्रोटीन 16, सो मोलिकुलर वेट इज नियर द अप्रोक्सीमेटली 60 किलो डाल्टन। ओके, एंड वॉट इज द इम्पोर्टेंट रोल ऑफ दिस HSP60, सो दिस प्रोटीन हैव इम्पोर्टेंट रोल इन द फंक्शनल कॉन्फिगरेशन ऑफ इम्पॉर्टेंट प्रोटीन्स टू द क्लोरोप्लास्ट, मीन्स द प्रोटीन्स विच आर ट्रांसपोर्टेड टू द क्लोरोप्लास्ट इज रेगुलेटेड बाई द HSP60। ओके, क्लियर, तो ये क्या है HSP60, जो आपके क्लोरोप्लास्ट में जो इम्पोर्ट होगी प्रोटीन्स उसमें फंक्शनल करेक्ट कॉन्फिगरेशन के लिए HSP60 का इम्पोर्टेंट रोल है। ओके, नाउ कम टू द सेकेंड प्रोटीन दैट इज नोन एज HSP70 पे बात करते हैं। चलो ठीक है, हाँ, तो दिस 70 इज द हाईली कंजर्व प्रोटीन। तो आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकते हैं विच ऑफ द HSP इज हाईली कंजर्व 60, 70, 80, 90, 100, तो आंसर विल बी द HSP7। ओके,
So these protein have special features that at N terminal there is a 45 किलो डाल्टन एटीपी बाइंडिंग पार्ट. ओके, तो जो इसका एन टर्मिनल होता है उसपे क्या होता है, 45 किलो डाल्टन एटीपी बाइंडिंग साइट्स होती है. ओके, जबकि सी टर्मिनल पर इस पे क्या होता है, 25 किलो डाल्टन सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट्स होती है. तो दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द एचएसपी 70 दैट दिस हैव टू टर्मिनल. एट एन टर्मिनल देयर इज 45 किलो डाल्टन एटीपी बाइंडिंग साइट्स and at C terminal there is 25 kilo dalton substrate binding site. Clear? And now come to the role. Okay? So first role is the assisting Rubisco. तो जो आपका Rubisco protein है उसको support provide करता है. Second, functional conformation of newly imported protein to the chloroplast. तो जो आपका HSP 60 काम कर रहा है उसी तरह ये क्या कर रहा है, उसको functional configuration provide करता है. Third, these proteins also have important role during the immune response. So now we can say that these proteins are not only sensitized during the abiotic stress, but also have important role during the biotic stress because they are strengthening the immune response. Okay, so okay. Now come to the HSP 90. So this is the third types of hits of protein that is known as protein 19. तो इसमें भी क्या होगा, एन टर्मिनल पर आपका एटीपी बाइंडिंग साइट होगा, मिडिल में इसमें सबस्ट्रेट इंटरेक्टिंग डोमेन होगा, एंड द सी टर्मिनल पर इसमें डाइमराइजेशन डोमेन होगा. ओके, तो दिस स्ट्रक्चर टोटली डिफरेंट टू द दिस एचएसपी 70. ओके, यहां पर एक एक्स्ट्रा क्या होता है, जो आपका सबस्ट्रेट बाइंडिंग है वो आपका मिडिल में आ जाता है और सी टर्मिनल पर उस पर डाइमराइजेशन डोमेन होता है. ओके, एंड व्हाट इज द फंक्शन, these protein can form complex with the HSP 70 means HSP आपस में भी correlate कर सकती है. So these proteins can bind to the HSP 70 means ये protein HSP 70 के साथ complex बना सकती है. Second, signaling trafficking cell cycle signal transduction they have important role already discussed in the important role of the HSPs. Third, redirect cellular metabolism. So these proteins also have important role within the cellular metabolism. And fourth point is that these proteins also component of the innate immunity and the pathogenic resistance. Okay, so these proteins also have important role during the biotic stress. Okay, next coming to the HSP 100. Okay, अब इस protein में क्या होते हैं, इसमें दो major class होती है. First class में क्या होते हैं, दो ATP होते हैं और सेकंड वाले में क्या होता है, ओनली 180p बाइंडिंग साइट होती है. ओके, सो दीज आर द डिफरेंट क्लासेस ऑफ एचएसपी 100 एंड व्हाट इज द इंपॉर्टेंट वर्क ऑफ दिस एचएसपी 100 दैट इज द रीएक्टिवेशन ऑफ एग्रीगेट्स प्रोटीन बाय सोलुबलाइजेशन ऑफ नॉन फंक्शनल एग्रीगेट्स मींस आपके जो एग्रीगेट्स बन जाते हैं उनको सोलुबलाइज करती है, मतलब मींस एग्रीगेशन को हटाती है. ठीक है, सेकंड, डिग्रेड इरिवर्सिबली डैमेज पॉलीपेप्टाइड और जो आपके डैमेज पॉलीपेप्टाइड है उनको क्या करती है, डिग्रेड करके उनको मिस हटा देती है. ठीक है, थर्ड, देयर विल बी ए स्पेसिफिक एचएसपी दैट इज नोन एज एचएसपी 101 दैट इज इंपॉर्टेंट रोल इन द प्लास्टिक डिफरेंशिएशन मीडिएटिंग इंटरनल थाइलोपोड मेम्ब्रेन एंड थर्मो टॉलरेंस. ओके, सो इसका रोल है क्लोरोप्लास्ट में, प्लास्टिक डिफरेंशिएशन में, मीडिएटिंग इंटरनल थाइलोपोड मेम्ब्रेन मतलब जो आपकी क्लोरोप्लास्ट मेम्ब्रेन है उसको मेंटेनेंस में, पर थर्मो क्लोरोप्लास्ट को थर्मो टॉलरेंस प्रोवाइड कराने में. सो दिस इज द इंपॉर्टेंट रोल ऑफ एचएसपी 100. नाउ कम टू द लास्ट एचएसपी प्रोटीन दैट इज नोन एज स्मॉल हिट्स ऑफ प्रोटीन्स. सो दिस प्रोटीन कंटेन 80 to 100 एमिनो एसिड्स. ओके, सो क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कौन सी एचएसपी प्रोटीन है विच कंटेन द 80 to 100 एमिनो एसिड रेसिड्यू. तो आंसर है स्मॉल एचएसपी. दिस इज नोन एज अल्फा क्रिस्टलाइन डोमेन. तो अल्फा क्रिस्टलाइन डोमेन ओनली प्रेजेंट इन द स्मॉल एचएसपी. ओके, एंड व्हाट आर द इंपॉर्टेंट फंक्शन, डिग्रेडेशन ऑफ अनफोल्डेड प्रोटीन्स. ओ, एक और इंपॉर्टेंट वर्क है, जितनी भी आपकी एचएसपी है वो एटीपी डिपेंडेंट होती है बट दिस प्रोटीन इज इंडिपेंडेंट टू द एटीपी. सो दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड इन द एग्जाम दैट विच HSP not dependent on the ATP energy. Okay, that is the small HSP. Also, these
However, these protein don't have role in the folding, but some proteins like 18.1 and 16.6, these protein can refold the proteins. And fifth function is the maintenance of membrane integrity. Means these proteins also have important role during the membrane integrity. Okay. So friend, these are the important functions of the sheets of proteins. Okay. Now come to the second. There are some important points related to the HSPs. Okay. So what are these? First is the HSP 70 and 19 mRNA can increase tenfold, while small HSP can increase 200-fold. Means आपकी जो HSP 70 और 90 है, they can increase only 10 to 20-fold, but this small HSP can increase up to 200-fold. Okay. Second, all small HSP in plant encoded by a 6 nuclear gene family. Okay. तो आपकी जो small HSP है, that is encoded by the 6 nuclear gene family. And each gene family correspond to the distinct cellular compartment. तो आपकी जो gene family है वो different compartments में होती है, जैसे cytosol, chloroplast, endoplasmic reticulum, mitochondria and membranes. Okay. Third, a heat tolerant male line, that is known as JPBL304, exhibited increased amount of chloroplast protein synthesis elongation factor under heat tolerance. Means HSP को लेके एक जो वैरायटी है दैट डेवलप की गई है, दैट इज नोन एज JPBL304 इन द मेज. ओके. फोर्थ, दिस एबिलिटी ऑफ स्मॉल HSP टू असेंबल इनटू हीट सॉप ग्रेन्यूल्स. HSP इज द हीट सॉप ग्रेन्यूल्स. ओके. एंड देयर डिसइंटीग्रेशन इज ए प्रीक्रिस्टल फॉर द हीट टॉलरेंस सर्वाइवल्स. ओके. तो हीट टॉलरेंस के लिए क्या जरूरी है कि सबसे पहले जो स्मॉल HSP है दैट असेंबल इनटू द हीट ऑफ ग्रेन्यूल्स. ओके. फिफ्थ पॉइंट, फास्ट एसोलेशन ऑफ HSP इन सेंसिटिव टिश्यू कैन प्रोटेक्ट मेटाबॉलिक एपरेटस ऑफ सेल्स. ओके. तो HSP का एक ये भी रोल है कि दे कैन प्रोटेक्ट द मेटाबॉलिक एपरेटस. ओके. सिक्स्थ पॉइंट, इन मेल HSP इंड्यूस्ड इन मेल टिश्यू अंडरगोइंग पोलन फॉर्मेशन, बट मैच्योर पोलन नो HSP कॉज फेलियर ऑफ फर्टिलाइजेशन. इसका मतलब क्या हुआ, जब आपका पोलन फॉर्मेशन होता है तब जो मेल टिश्यू होता है मेज में उसमें आपका HSP इंक्रीज होता है, तो दैट इज थर्मो टॉलरेंट. बट जब मैच्योर पोलन हो जाता है तो उस केस में क्या होता है, HSP नहीं होते हैं. इन दिस केस इट इज कॉज फॉर द फेलियर ऑफ फर्टिलाइजेशन. So these are the some important points related to the heats of proteins. Okay. जैसे 10 से 200 गुना तक बढ़ जाती है, 6 nuclear family होती है, इसके अलावा ये variety है. Okay. So these are the some important points. Now come to the signaling mechanism of this heats of proteins. Okay. So friends, in this diagram you can say, you can see that this is the cytoplasm, and here this monomeric heats of factors. Okay. HSP known as heat shock factors. Okay. But they are present in the monomeric forms. Okay. So these are present in the monomeric forms. So these are the inactive. Okay. Later on, this monomeric form the trimeric. Okay. Trimeric HSP. HSF. So now this is the active HSF. This move from the cytoplasm to the nucleus. So this is the nucleus. And this is the trimeric HSF. This is the active HSF. Now this HSF bind to the HSE, that is known as heat soak elements. Okay. So this HSF bind to the HSE, and this HSE already bind with the heat soak protein coding regions. Okay. So when this HSF bind to this HSE, there will be a initiation of transcription. Okay. Increase in the mRNA and formation of the functional
proteins, okay, and increase the thermo tolerance. Okay, so friends, this is about the signaling mechanism of the this HSP. So hope you understand today lecture regarding the use of protein. Thank you very much for the listening.